गाइस रील देख के और गूगल मैप की हेल्प लेके हम वाटरफॉल आए थे। नहीं, काली कुंड वाटरफॉल। तो हमने उस पर सर्च किया, इतनी दूर आ गए हम, समथिंग 10-12 किलोमीटर। उसके बाद बहुत सारी सीढ़ियाँ ही सीढ़ी, ये 3 किलोमीटर की ये ट्रैक था, बहुत खतरनाक। उसके बाद हमें मिला वाटरफॉल, सुकून शांति। ये देखें, दिस इज़ वाटरफॉल। वो भी सूखा हुआ। अब ये जो यहाँ पे लोकल हैं उनसे पूछा, वो कह रहे हैं भैया यहाँ पे नाला डाल रखा है काली कुंड के नाम से।